आज हम इस वीडियो में एक एलईडी बल्ब को रिपेयर करेंगे। ये हमारे पास एक पुराना एलईडी बल्ब है, ये ख़राब हो चुका है। इसकी मैंने जो डीओवी प्लेट लगी होती है वो निकाल दी है और हम इसे भी निकाल देंगे अभी। देखिए इसमें डायरेक्ट वायर लगे हैं, इसमें कोई और चीज़ नहीं है, डायरेक्ट तार लगाए जाएंगे। हम इसको सही से लगा देंगे। और ये मैं मार्केट से एक डीओवी प्लेट लेके आया हूँ। ये मुझे 10 रुपये की मिली है। ये आपको इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे इजीली मिल जाएगी। इसमें ये आपको वायर लगा देने, हम इन पर सोल्डरिंग कर देंगे। हम इस पर बढ़िया तरह सोल्डरिंग कर देंगे और इन्हें एल और एन 2 पॉइंट है, उन पर इसे हम फिक्स कर देंगे। और हम इस पर टेप लगा देंगे। यहाँ पर हम वायर थोड़ा बड़ा कर ले रहे हैं क्योंकि लग नहीं पाएंगे वायर उसमें सही से, प्लेट में वायर छोटे हैं इस वजह से। हम ये सोल्डरिंग कर रहे हैं। एक वायर फिक्स हो चुका है और हम दूसरा वायर लगाएंगे। अब हम एन पॉइंट पे वायर लगाएंगे दूसरा। देख के आपको दिखाई दे रहा होगा, एन पॉइंट लिखा है यहाँ पर, एन नंबर एन लिखा दिखाई दे रहा होगा आपको। ये हमारी सोल्डरिंग हो चुकी है कंप्लीट। अब हम इसे सेट कर देंगे सही से। ये जो हीट सिंक ये लगी है, इसी के ऊपर आपको लगाना है। अगर जिस एलईडी बल्ब में हीट सिंक नहीं है उसमें आप इसे ना लगाएं प्लेट को, क्योंकि ये गर्म होकर ये फूक जाएगी जल्दी। हीट देखिए हमने इसे फिक्स कर दिया है।